यार, कभी नोटिस किया, बैठे बैठे अचानक हिचकी आ जाती है और हम सोचते हैं कौन याद कर रहा है। असल में ये रोमांटिक वाली बात नहीं है। हमारे बॉडी के अंदर एक मसल होती है, डायफ्राम, जो सांस लेने में हेल्प करती है। कभी हम फास्ट खाते हैं, स्पाइसी खा लेते हैं या पेट में हवा भर जाती है तो ये मसल अचानक झटका मारती है। उसी झटके से निकलती है हिक वाली आवाज। मतलब हिचकी कोई लव सिग्नल नहीं, बस पेट और सांस की सिस्टम की गड़बड़ है। और फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब मिस्टिक वॉल्ट।